अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। तो ये बच्चे का फीडर देख के और ये उबलता हुआ पानी देख के आपको आइडिया हो गया होगा जी, बहुत लोगों को ये मसला हो गया है। सर्दियाँ आ गई हैं, बच्चों को चेस्ट इन्फेक्शन हो रहे हैं बहुत ज़्यादा। आप जितनी भी केयर कर लें फिर भी हो रहे हैं। इस केयर से ज़्यादा केयर से बचने के लिए, दवाई से बचने के लिए मैं आपको जोड़ तोड़ बता रही हूँ जी। यहाँ पे मैं बनाने जा रही हूँ फ़िश। और फ़िश को हम फ्राई या बॉयल करके नहीं देंगे, बल्कि फ़िश का बना के देंगे यखनी। सबसे पहले प्याज को सौते कर लिया, उसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया, नमक और हल्दी डालनी है आपने, बस और कुछ नहीं डालना। एंड में आप हल्की सी काली मिर्च डाल सकते हैं। अगर आपका बच्चा 1-1.5 साल से ऊपर है, वो बेयर कर पाता है, तो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद ये फ़िश के लेने हैं सर। असल में तो इनमें होता है रोगन, बहुत ही ज़बरदस्त, आँखों के लिए बहुत मुफीद। आप इंटरनेट खोल के फ़िश की यखनी का थोड़ा सा सिनेरियो पढ़ लेना, आपको आइडिया हो जाएगा। और इसके अंदर मैंने एक जस्ट पीस जो है वो ऐड कर दिया था, वो इस वजह से कि मैं अपने बच्चे को थोड़ा सा खिलाना भी चाह रही थी कि फ़िश का इंटेक भी उसकी बॉडी में हो जाए, तो इस वजह से मैंने कहा कि थोड़ा सा एक पीस ऐड कर लेती हूँ। ये ऑप्शनल है, आप लोग ऐड करना चाहें कर सकते हैं, नहीं तो आप इस चीज़ को स्किप भी कर सकते हैं। अच्छा, ये सिनेरियो ये होता है कि हम लोग पहले केयर करते नहीं हैं, और जब बहुत ज़्यादा काम बिगड़ जाता है तो हम इन चीज़ों को कैटर करने लग जाते हैं और बोलते हैं अल्लाह फ़ायदा नहीं हो रहा, फ़ायदा नहीं हो रहा। तो ये कि जैसे ही आपको फ़ील हो कि मौसम चेंज हो रहा है, तो अपने हफ़्ते में एक रूटीन बना लें कि वीकेंड पे मुझे ये करना है, वीकेंड पे इसकी यखनी दे दूँगी, और वीकेंड पे जो है वो मुर्गी की यखनी भी आप दे सकती हैं, सूप दे सकती हैं, जो आपका बच्चा करता है, फ़ेवरेट है उसका, वो उसे दे सकती हैं। अदरवाइज़ जिनके ज़्यादा छोटे बच्चे हैं वो शहद का इंटेक बच्चों के लिए रख सकते हैं, अंडा रख सकते हैं। मेरा बच्चा अंडा नहीं करता एग्री, तो फिर मैं उसको जो है वो यखनी और सूप के थ्रू जो है वो इंटेक करवाती हूँ एग का, या मौसम चेंज का जो भी इम्पैक्ट है वो हट जाए उसके ऊपर से। तो मैं ये कर रही होती हूँ। खैर आजकल काम कम ख़राब तो नहीं है, बहुत ख़राब हुआ हुआ है मेरे घर में। तो साथ ही एक साइड पे यखनी तैयार हो रही है, एक साइड पे एक चम्मच में मैंने अदरक का थोड़ा सा पानी, काले मिर्च और शहद को हल्का सा गर्म करूँगी। जैसे ही वो मेल्ट होना शुरू हो जाएगा तो मैं जाके अपने बच्चों को खिलाऊँगी। उसके बाद जब यखनी बन के तैयार हो जाएगी तो ये ठंडी करके ये उसको सर्व करूँगी। लेकिन बन के तैयार होने में इसे कम से कम भी 30 to 40 मिनट्स लगते हैं। ये पकता रहेगा, आप लोग अपने काम करते रहें, आपने इसकी फ़िक्र बिल्कुल छोड़ देनी है। ये देखें, ये गलना शुरू हो गया और इसका सिनेरियो ये हो गया। आप लोगों ने इससे बिल्कुल करैत नहीं खानी है, आप इसे छान के आराम से हर चीज़ बीच में से निकाल के अपने बच्चे को दें और ख़ुद यूज़ करें। और ये बहुत मुफीद है। अपने जिन लोगों को स्मेल आती है उनका तो खैर अलग ही सिनेरियो है, लेकिन अजवाइन और नमक से अगर मछली आपकी धुली हुई हो 1-2 घंटे रख के, तो ये स्मेल भी आपको नहीं आएगी। ये देखिए, अब सर इसके बिल्कुल कचरा हो गया खुद ही 30 मिनट्स के अंदर पकने में। और अभी मैं आपको ठंडी करके नहीं दिखाऊंगी, लेकिन जब मैंने इसे ठंडा करने के लिए फ्रिज में रखा, फ्रिज के बगैर रखा, तो फ्रिज में रखने लगी तो मैंने देखा अरे यार, ये तो बिल्कुल बाइंड हुआ है, जैसे पाए नहीं बनाते आप घर में, तो वो बिल्कुल आपस में जॉइन हुआ होता है। इसका शोरबा ऐसे जॉइन हुआ था। तो आप सोचें कि इसके अंदर कुछ हमने जो है वो नहीं डाला, कोई पाउडर नहीं डाला, कुछ भी नहीं डाला, तो ये इतना गाढ़ा और इतना मज़े का यमी कैसे हो गया। खैर ये यमी भी बहुत होता है, मेरे बच्चे को तो बहुत पसंद आया था, उसने 2-4 सिप से ज़्यादा पी लिया था, लेकिन बच्चे इतना नहीं पीते। आप लोगों ने ये भी माइंड में रखना है, आप थोड़ा भी बना सकते हैं। मैं खुद भी पी लेती हूँ, तो मैंने इस वजह से अपने लिए तो बना लिया। लेकिन आप खुद नहीं भी पीते तो आप बच्चों को प्लीज़ ये दें। बच्चों के लिए ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। कुछ माएँ खुद इनटेक नहीं करती तो बच्चों को भी नहीं कराती। खैर यहाँ पे ये बन के तैयार हो गई है, मैंने छन्नी से छान ली है, छान के एक बाउल में डाल लिया और इसके अंदर मैं इसे ठंडा कर रही हूँ। ठंडा करने के बाद मैंने एक कप में भी इसको ऐड कर लिया। जिनके बच्चे बड़े हैं वो कप में दे दें, जो कप में पी लेते हैं। मेरा बच्चा जो है वो कप में नहीं पीता, वो पीता है बिल्कुल फीडर फॉर्म में या जूस की फॉर्म में मैं उसे पिला रही हूँ। तो मैंने एक किस्म का जूस यहाँ पर तैयार कर लिया है। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा, और अपने मेरी आने वाली वीडियो को ज़रूर वेट कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। बाय बाय।